मैं बचपन में सोचा करता था कि बड़ा होके स्पाइडरमैन बनूंगा और ऊंची ऊंची बिल्डिंगों पर चढ़ के बचाया करूंगा पूरी सिटी। पर मैं बड़ा होके स्पाइडरमैन तो बन नहीं पाया, लेकिन बन गया एसी टेक्नीशियन। अब मुझे सर्दियों में कोई पूछता नहीं है और गर्मियों में मैं बन जाता हूँ स्पाइडरमैन से भी बड़ा सेलिब्रिटी। और मैं सिर्फ एसी नहीं, अपना दिमाग भी रखता हूँ कूल। दिमाग पे ज्यादा लेता नहीं प्रेशर, और जब भी किसी क्लाइंट का फोन आता है तो मैं कह देता हूँ रास्ते में हूँ, बस 5 मिनट में आ रहा हूँ। जबकि असलियत में मैं दूसरे के यहाँ बैठा होता हूँ खोल के एसी का कंप्रेसर। और कुछ लोग अपने भविष्य की चिंता करके मंजिल को पाने की टेंशन में रहते हैं। उनको मैं बताना चाहता हूँ कि मंजिल पे भैया